दोस्तों तो देख सकते हैं आप इस 17 डिग्री जाने के बाद इसका जो टेम्परेचर है वो काफ़ी स्लो दोस्तों जा रहा है। मतलब एकदम स्लो अब चल रहा है दोस्तों। ये आपके सामने है 8-5 डिग्री या 1 डिग्री तक 0 डिग्री तक फ़ास्ट में भागना चाहिए। क्योंकि उसमें अभी हम कुछ भी रखे नहीं हैं दोस्तों। फिर भी एकदम इतना स्लो चल रहा है, इस तरह का दोस्तों थोड़ी ना काम करता है। पेट्रोल मॉडल मतलब होना चाहिए कि जिस प्रकार से यूट्यूब पे सब वीडियो बनाए हुए हैं, दिखा रहे हैं, तुरंत उन लोगों का ज़ीरो भाग जाता है, माइनस चला जाता है, फ़ास्ट में भागता है। एसी बनाते हैं, एसी फ़ास्ट में दोस्तों ठंडा करता है। एकदम पास में रखेंगे, अब देखेंगे 1 डिग्री, 0 डिग्री, ये सब क्या है? ये सब फेक वीडियो है, क्या है? हमें खुद नहीं समझ में आ रहा है क्योंकि हम भी बनाए दोस्तों